टायर क्यों नहीं बनवा लेता? नहीं भाई, मेरे टायर बहुत अच्छे थे, मैं एक बार और ट्राई करूंगा, हो सकता है वो लोग वापस कर दें। जब तक तू उनसे रेस नहीं जीतेगा तब तक वो लोग तुमको टायर नहीं देंगे। फिर भी तुम ट्राई करना चाहता है तो कर ले। भैया भैया, हम कब तक लंगड़ाते हुए चलेंगे, हमारा टायर वापस कर दीजिए। ये टायर मेरे बेटे ने ड्रेस में जीती है, तो जब तक तू इसको रेस में नहीं हराएगा तब तक ये टायर तुमको नहीं मिलेगा। मिस्त्री भैया, हमारे लिए दो नया टायर बना दीजिए। चप्पल से कैसे पहिया बनाएंगे? अबे ओए गधे, मालिक बचपन में बहुत चप्पल का पहिया बनाए हैं। पहिया बनाने के चक्कर में मम्मी से कितनी बार चप्पल खा चुके हैं ये। क्यों मालिक, सही बोला ना? मालिक ये लीजिए, मिल गया चप्पल। पहिया तो बन गया भाई लोग, अब बारी है टेस्टिंग की। अगर बढ़िया लगे तो आप लोग लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा।